Hello my dear students, this is Saloni Jain. Welcome to my YouTube channel Learn Programming with Saloni. Today I will tell you about how to write a program in Python. Because in Python you cannot write your statements at any position. Okay, so there is a method to write program in Python. Because like in C++ or Java, you can give spaces and all, you can set the indentation for your own convenience. But in Python, whatever you write program, you have to write program in a sequence. You cannot write the statement here and there, right? So there is a structure of the program. See, the first of all, program is start with module. If you have any module, suppose you are import any you want to import any math function, so you have to use the module. So first you write the module and then we start using the function. Okay, function we will learn later, and after that you can use the libraries and statement. Suppose you are using the statement, if statement, like, so if you are using a statement, then what are the expression of that statements, or you whatever you want to print, you have to give the space in the next line. If you write in a straightforward manner, means in equally, then it will give you the error that unexpected indent. ठीक है, इसमें आप ऐसे नहीं प्रोग्राम लिख सकते हो. ठीक है, तो आई विल शो यू थ्रू यू नो एन एग्जाम्पल. आई विल ओपन माई पाइथन आईडीएलई. ओके ओके, सो जस्ट आई राइट ए प्रोग्राम. ओके, आई जस्ट राइट ए प्रोग्राम टू to input marks of three subjects. Okay, simple program, and find out the total and percentage, right? So this is my program. Okay, so I just input three subject like English, int. You can use float here because my marks can be in decimal position. So I'm using here float, input. Okay, see, enter the marks of, just a minute, enter the marks of English. Okay, right, then just copy paste, or you can type maths marks, right? Float, input, enter the marks of maths. Yeah, mathematics ke marks likh lete hain, mathematics. Okay, next one is science. Float, input, enter the marks of science, right? In this way. And now you just find out the total. E plus M plus S, you just type, add these numbers and find out the average. Total divided by 3. Okay, let me show you the average. Now print the message. If I print the message somewhere else, not in sequence, so total marks like this. Okay, and just a comma and type the total. And if you write the print statement here, it is not a proper indentation, right? See, you just type the percentage. Okay, and AB, and then you run the program. When you run the program, it will show you the error, unexpected indent. So you have to set the indent in a one line only. Okay, now it will perfectly all right, and it will run your program. Enter the marks of English. I just put 89, 98, or science marks. It will show you the total mark as well as the percentage, right? So in this way you can use these indentation. If you use anywhere, give the space here or here, and like this, it will give you the error. It will not run your program. See, it will give you the error. First error here, then again run the program. I corrected because it is uses the interpreter. So one by one go error dikhata hai. I have corrected it. Now again I run the program. It will give you the error. So aap ऐसे इसको ऐसे नहीं लिख सकते. यू हैव टू राइट इन अ प्रॉपर सीक्वेंस. ओके, तो इसको आपको प्रॉपर सीक्वेंस में लिखना पड़ेगा. ठीक है,
तो एक तो ये एक तरीका है कि आपको एक जब आप सिंपल प्रोग्राम लिख रहे हो तो आपको एक प्रॉपर सीक्वेंस में लिखना है, राइट। मतलब एक ही उसमें एक इंडेंटेशन के इसके रूल्स हैं, ठीक है। क्या रूल्स हैं? इंडेंटेशन रेफर्स टू स्पेसेस अप्लाइड एट द बिगिनिंग ऑफ द कोड लाइन। इन अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज द इंडेंटेशन इन कोड इज फॉर रीडेबिलिटी ओनली। मतलब उसमें कोई एरर नहीं आती है। सी प्लस प्लस में, जावा में आप यूज करते हो तो देयर विल बी नो एरर, ठीक है। लेकिन पाइथन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। पाइथन यूज दिस इंडेंटेशन टू इंडिकेट ए ब्लॉक ऑफ कोड, ठीक है। तो और यूज इन ब्लॉक ऑफ कोड। तो अगर आप यहाँ पर, अब मैंने ये जैसे मैंने परसेंटेज लगा दिया, अब मैं चाहती हूँ कि मुझे पता चले कि इफ माई परसेंटेज इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 40 देन कैंडिडेट इज पास, अदरवाइज इट इज फेल। तो आप क्या लिखोगे कि इफ कंडीशन मैंने लगा दी, सपोज मैंने आई एम यूजिंग इफ कंडीशन। हम इसको और अच्छे से डिस्कस करेंगे, इफ कंडीशन का भी मैंने लिया नहीं है। तो मैंने जस्ट आपको बताने के लिए कि अगर आप इफ कंडीशन यूज करते हो तो अब आप यहाँ पर अगर लिखते हो कि प्रिंट, अगर वो पास है, 40% से अबव है, तो वो वहाँ पर आ जाए पास पास। और एल्स में क्या है, अगर मैंने इसको एल्स ले लिया और इसको मैंने बिल्कुल इसके नीचे डाल दिया प्रिंट फेल, राइट, लाइक दिस। तो अब इसको मैं प्रोग्राम को रन करूँगी तो ये मुझे क्या दिखाएगा, एरर एक्सपेक्टेड एज इंडेंटेड ब्लॉक, ठीक है। क्योंकि ये मेरी जो स्टेटमेंट है, तो जब मैंने आपको सिंटेक्स दिखाया था आपको प्रेजेंटेशन में, तो मैंने कहा था कि अगर मैं स्टेटमेंट यूज़ कर रही हूँ, इफ स्टेटमेंट यूज़ कर रही हूँ, ये कंपाउंड स्टेटमेंट है, तो उसके अंदर अगर मुझे कुछ भी लिखना है तो मैं कैसे लिखूँगी, उसको स्पेस दूँगी, ठीक है। आई विल गिव यू द स्पेस, आई गिव स्पेस, अ लिटिल स्पेस इज रिक्वायर्ड। नाउ आई रन द प्रोग्राम अगेन, तो इट विल रन, इट विल वर्क, ठीक है। अब मैं इस पर मार्क्स देती हूँ, ठीक है। तो आपको प्रॉपर इंडेंटेशन का ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये पास हो गया, ठीक है। अब सेकंड कंडीशन के लिए भी हम रन करेंगे प्रोग्राम। तो मैंने मार्क्स दिए हैं इसको 12 और 3, तो ये फेल हो गया। 9% टोटल मार्क्स, 27 फेल हो गया, ठीक है। तो इन दिस वे यू कैन यूज़ दिस इंडेंटेशन। मतलब आपको कुछ स्पेस तो देना ही पड़ेगा, तो हम रिकमेंड करते हैं कि आप 4 spaces लेके चलो, या आप कोई लूप भी यूज़ करते हो, ठीक है। अभी हमने लूप भी यूज़ नहीं किए, तो लूप का भी ऐसा ही रहता है, जो भी स्टेटमेंट आप, लूप है, इफ स्टेटमेंट है, या फिर कोई फंक्शन, आप अगर हम आगे पढ़ेंगे फंक्शन के बारे में, तो उसको यूज़ कर रहे हैं, तो इस ये प्रॉपर इंडेंटेशन इज रिक्वायर्ड, ठीक है। अदरवाइज आपको वो हमेशा आपको क्या देगा, एरर शो करेगा। तो हाउ टू राइट ए प्रोग्राम, मैंने कुछ प्रोग्राम दिए हैं, राइट ए प्रोग्राम टू एड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड नंबर्स। तो आपने यहाँ पर, मैंने इंट टाइप यूज़ किया, यहाँ पर मैंने क्या यूज़ किया था आपका प्रोग्राम में, फ्लोट टाइप, ठीक है। फ्लोट एक फंक्शन है और इंट भी एक फंक्शन है। अगर आपको फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स चाहिए, डेसिमल नंबर चाहिए, तो आप फ्लोट यूज़ करोगे। आपको इंटीजर टाइप चाहिए तो आप इंट यूज़ करोगे, ठीक है। तो इसमें मैंने सम निकाला है, डिफरेंस यूज़ किया है, प्रोडक्ट यूज़ किया है, कोशेंट यूज़ किया है, फ्लोट, डिवीजन और रिमाइंडर निकाला है। तो इन दिस वे आप ये पूरा एक कैलकुलेटर टाइप, स्मॉल कैलकुलेटर आप इसमें बना सकते हैं प्रोग्राम में, ठीक है। उसके बाद हम कुछ प्रोग्राम मैं आपको दे रही हूँ जो आपको करना है। अगर आप इसको करेंगे तो ही आपकी प्रैक्टिस होगी, ठीक है। राइट ए प्रोग्राम टू ऑब्टेन द टेम्परेचर। तो ये देखो, सी दिस इज नॉट एक्स, दिस इज मल्टीप्लाई साइन, 9 डिवाइड बाई, ये फारेनहाइट का फॉर्मूला है। फारेनहाइट को आपको कन्वर्ट करना है, सेल्सियस को कन्वर्ट करना है फारेनहाइट में, ठीक है। तो सेल्सियस को आपने फारेनहाइट को कन्वर्ट करना है, तो आपको ये फार्मूला आपको यूज़ करना है। तो आप 21, दिस इज अ मैथ एक्सप्रेशन, आप इसको कैसे लिखोगे, तो आई विल टेल यू अबाउट द आपको कैसे लिखना है। तो अब मैं आपको बताती, तो आपको फार्मूला क्या रहेगा, एफ इक्वल्स टू, ठीक है, आप यहाँ पर लिखोगे सी, मल्टीप्लाई का साइन क्या रहता है, ये रहता है बेटा, ओके, 9, ये डिवीजन का साइन है, ठीक है, और ये प्लस 32, राइट। तो इस तरह से आप इसका, ये क्या है आपका, पाइथन एक्सप्रेशन है। इसी तरह से आप कन्वर्ट करोगे टाइम को सेकंड्स को, सेकंड जो इनपुट करोगे वो मिनट्स और आवर्स में आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है। राइट ए प्रोग्राम, ये आपको एरिया, जैसे मैंने एक प्रोग्राम आपको दिखाया था कि इनपुट आपने सारा ऐड सब्ट्रैक्ट किया था, इसी तरह से आपने सारे एरियाज फाइंड आउट करने, एरिया ऑफ स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्राइंगल एंड सर्कल। इसी तरह से आपको डिस्टेंस लेना है किलोमीटर में और कन्वर्ट करना है मीटर्स में, सेंटीमीटर्स में, इंचेस में और फीट में।
ठीक है, अब आपको ये एक मैंने मैथमेटिकल एक्सप्रेशन दिया है, इसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसको आपको किस में चेंज करना पड़ेगा? पाइथन एक्सप्रेशन में। पाइथन एक्सप्रेशन में हम कैसे चेंज करेंगे कि यू टी और डी वो बोल रहा है वेरिएबल्स हैं, तो आपको यू और टी के बीच में क्या डालना होगा? अगर आप मैथमेटिकली सोचो तो हम क्या डालते हैं? मल्टीप्लाई का साइन। तो आपको ये देखना है जहाँ पर स्पेस दी हुई है तो वहाँ आपका क्या रहेगा, तो वो आपको सॉल्व करना है। मैंने कोई भी ऐसा एक फार्मूला लिख दिया है, ऐसा कोई ये कोई हार्ड एंड फार्मूला नहीं है। तो आप अपनी समझ से आपको इसको पाइथन का एक्सप्रेशन आप कैसे लिखोगे, डिवाइड का साइन किस तरह से यूज़ करोगे, कैसे इसको मल्टीप्लाई और वो यूज़ करोगे, तो इसको आपको चेंज करना है इसको। तो इसके लिए आपको प्रोग्राम लिखना है पाइथन। आई होप इट इज़ क्लियर टू यू ऑल। अब मैं कुछ क्वेश्चन आपको जो बताऊंगी विच आर वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज़ बेस्ड ऑन पाइथन फंडामेंटल्स, ठीक है। लास्ट में हमने पाइथन फंडामेंटल्स में जो प्रोग्राम किए थे तो हम थोड़ा वो डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। ये कुछ प्रोग्राम हैं, वेयर डू वी यूज़ पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है गाइज। मैंने आपको पहले आपको बताया था कि पाइथन की जो प्रोग्रामिंग है हम कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। तो हम पाइथन से हमारा जो एरिया है बहुत वाइड है, क्योंकि ये आपकी लैंग्वेज जो है आगे ग्रो कर रही है, ठीक है। तो यू कैन डेवलप न्यूरल नेटवर्क, न्यूरल नेटवर्क्स आप डेवलप कर सकते हो। मैंने आपको पहले भी बताया था वेब डेवलपमेंट आप कर सकते हैं डिजेंगो के यूज़ के थ्रू। तो हम आगे आगे जब हम पाइथन के ऊपर एडवांस में जब हम प्रोग्रामिंग करेंगे तो हम डिजेंगो भी करेंगे, ठीक है। और हम इसमें साउंड का भी, साउंड कैसे आप जनरेट कर सकते हो, उसमें आप अपने MP3 सॉन्ग्स को कैसे रन कर सकते हो, MP4 वीडियोस कैसे ऑन कर सकते हो यूजिंग पाइथन प्रोग्राम, वो सारा हम इसमें डिस्कस करेंगे आगे आगे, ठीक है। एंड यूज़ विद रेसबेरी पाई सिस्टम। अब रेसबेरी पाई सिस्टम का एक मॉडल होता है जो जिसको हम पाइथन लैंग्वेज के थ्रू, इसकी मशीन लैंग्वेज के थ्रू हम इसको यूज़ कर सकते हैं। एथिकल हैकिंग के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है। वेक्टर मशीन्स के लिए इसको आप इसमें हम यूज़ करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट एंड मशीन लर्निंग के लिए पाइथन का बहुत यूज़ है। डाटा साइंस का आजकल बड़ा बहुत ज़्यादा इसका ट्रेंड है, इसमें बहुत बड़ा करियर आपके सामने है, तो आप डाटा साइंस पाइथन यूज़ करके डाटा साइंस का डाटा का एक डाटा साइंस की एक मतलब एक मॉड्यूल है अलग से, मतलब वो हम इसमें कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आर दी रूल्स फॉर नेमिंग एंड आइडेंटिफायर। आइडेंटिफायर नेम कैन बी मिक्सचर ऑफ लेटर्स एंड नंबर, मतलब जो आइडेंटिफायर होता है वो एक मिक्सचर हो सकता है लेटर्स और नंबर्स का और अंडरस्कोर का भी, ठीक है। इसमें हम अंडरस्कोर को भी ऐड कर सकते हैं, एंड अंडरस्कोर यू कैन राइट अंडरस्कोर एज वेल, राइट। एंड और आपका इसमें जो आइडेंटिफायर मस्ट स्टार्ट विद एन अल्फ़ाबेट और अंडरस्कोर, ओके। जो आपका जो आइडेंटिफायर है वो या तो स्टार्ट होगा अल्फ़ाबेट से या आपका स्टार्ट होगा अंडरस्कोर से, ठीक है। और पाइथन आइडेंटिफायर कैन बी ए मिक्सचर ऑफ अपर लोअर केस करेक्टर, आप इसमें अपर भी यूज़ कर सकते हो लोअर भी यूज़ कर सकते हो। और इसकी लेंथ जो आइडेंटिफायर की अनलिमिटेड है, ठीक है। कीवर्ड कैन नॉट बी यूज्ड इन आइडेंटिफायर, जो स्पेशल कीवर्ड्स जो रिजर्व वर्ड्स होते हैं, मैंने आपको मेरी प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया है कि व्हाट डू यू मीन बाय कीवर्ड्स, तो उसको भी हम क्या यूज़ कर सकते हैं एज एन आइडेंटिफायर यूज़ कर सकते हैं। स्पेशल करेक्टर्स एक्सेप्ट अंडरस्कोर आर नॉट अलाउड, स्पेस इज नॉट अलाउड, ठीक है। स्पेस भी अलाउड नहीं है वाइल यू नो हैविंग अ आइडेंटिफायर नेम, ओके। सो डिफरेंशिएट बिटवीन कीवर्ड एंड आइडेंटिफायर। कीवर्ड इज आल्सो नोन एज रिजर्व वर्ड, ठीक है, विच हैज स्पेशल मीनिंग बिकॉज उसका कोई पर्पस होता है। दे दीज आर द इनबिल्ट फंक्शन ऑफ पाइथन लैंग्वेज, वो आपकी ऑलरेडी पाइथन की लाइब्रेरी में इंक्लूडेड है, लाइक वाइल, ब्रेक, इट, फॉर, रेंज। वेयर एज आइडेंटिफायर यूज टू डिफाइन नेम गिवन, वो हमारी अपनी मर्जी के होते हैं। वी कैन यूज फॉर द वेरिएबल नेम, फॉर द फंक्शन नेम, फॉर द क्लास नेम एंड ऑब्जेक्ट नेम, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको एक असाइनमेंट दिया था। तो स्टूडेंट्स इफ़ यू वॉन्ट टू रियली वॉन्ट टू लर्न पाइथन लैंग्वेज तो आपको कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा इसके ऊपर, मतलब आपको लर्न करना है तो यू यूज़ दिस लैंग्वेज वन बाय वन, और विद इन वन और टू मंथ्स वी विल बी फैमिलियर विद द होल लैंग्वेज हम हो जाएंगे। फिर हम प्रोजेक्ट लेवल पे वर्क करेंगे तो हम आगे टिक इंटर वगैरह भी सीखेंगे, ठीक है। तो टिक इंटर हम सीखेंगे आगे। तो अब देखो ये जो है इनवैलिड है क्योंकि हाइफन से हम कभी भी स्टार्ट नहीं कर सकते, ठीक है। ये वैलिड है, ये इनवैलिड है, स्पेस आ गया, ये इनवैलिड हो गया क्योंकि मल्टीप्लाई का साइन आ गया, स्पेशल सिंबल्स आर नॉट अलाउड, ये वैलिड है आपका। और ये वाइल क्या है, आपका कीवर्ड है, हम यूज़ नहीं कर सकते। लेकिन ये ब्रेक, आप कहोगे ब्रेक भी कीवर्ड है, लेकिन आप ध्यान से देखो
तो बी कैपिटल दिया हुआ है, बी कैपिटल है तो इसलिए ये हमारा क्या बन जाता है, वैलिड आइडेंटिफायर बन जाता है, ठीक है। और व्हाट इज द एरर, आप देखो इसमें एरर क्या है, व्हाट इज द एरर ऑफ द इन द फॉलोइंग प्रोग्राम, द प्रिंट द नेम ऑफ द पर्सन इज नेम, लेकिन मैंने नेम को तो नेम को तो मतलब मैंने एक्सप्लेन किया ही नहीं, नेम वेरिएबल मैंने कहीं यूज़ नहीं किया, तो नेम की क्या वैल्यू आएगी, तो वो क्या देगा आपको, एरर देगा, ठीक है। नेम इज अनडिफाइंड, नेम डिफाइन ही नहीं किया तो वो एरर देगा, ठीक है। तो यू हैव टू डिफाइन योर वेरिएबल एज वेल, ठीक है, या इनपुट करो या आप डिफाइन करो, ठीक है। तो क्या इसका क्या आउटपुट रहेगा बेटा, ये आपको खुद से करना है कि x की वैल्यू 10 है, y की वैल्यू 20 और z की वैल्यू 30 है। अब मैंने यहाँ पर करा कि x कोमा y इक्वल्स टू y कोमा x प्लस 2, कि y की वैल्यू x में ट्रांसफ़र हो जाए, तो जो और y की वैल्यू जो x की वैल्यू है वो y में ट्रांसफ़र हो जाए, तो y की वैल्यू मेरी क्या है 20, तो मेरा जो मैं आउटपुट अगर मिलूंगी तो x की वैल्यू क्या प्रिंट हो जाएगी 20 प्रिंट हो जाएगी। तो यहाँ पर मेरे को आउटपुट क्या आएगा, यहाँ पर मैं लिख रही हूँ आउटपुट क्या आएगा मेरे को, यहाँ पर 20 कोमा और y की वैल्यू क्या हो जाएगी 12, क्योंकि x प्लस 2 10 प्लस 2 12, ठीक है, क्लियर है बात। तो इस तरह से आपको ये वाला भी इस तरह से सॉल्व करना। अब यहाँ पर देखो x की वैल्यू है 10 और y की वैल्यू है 5, x कोमा y कोमा x, अब x प्लस 1 क्या हो गया बेटा 11 हो गया, ठीक है, और आपका y प्लस 3 क्या हो गया 8 हो गया। अब दोबारा से x प्लस 10 मिल गया तो वो पिछला वाला क्या कर देगा, ओवरराइट कर देगा, तो x की वैल्यू मेरी क्या दी हुई है 10 दी है, 10 प्लस 10 20, तो मेरा आंसर क्या आएगा 20, क्या आउटपुट रहेगा 20 एंड 8, ठीक है, क्योंकि ये वैल्यूज को वो ओवरराइट कर देगा। अब उसको दोबारा से x प्लस 10 मिल गया तो वो क्या करेगा, जो मेरी एक्चुअल वैल्यू है उसको 10 प्लस कर देगा, यानी कि उसने ओवरराइट कर दिया, ठीक है। इसमें से आपने देखना है कि इसमें से कौन सी एरर है, आई हैव टोल्ड यू इन द माय प्रीवियस वीडियो कि कौन से वैलिड हैं और कौन से एरर प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। अब इसमें से भी आपको एरर फाइंड आउट करनी है कि क्या एरर है, कि इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जरूर आपको एग्जाम में आएंगे, तो आपको इसको सॉल्व करना है। इफ़ यू फेस एनी डिफिकल्टी तो आप कॉमेंट सेक्शन में मेरे को आप अपने डाउट्स लिखिए कि मैम ये कैसे होगा, ठीक है। अगर आपको कोई लगता है कि आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, तो आई विल सॉल्व योर प्रॉब्लम्स, ठीक है, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करूंगी, ठीक है। आप इस तरह से, ये एक और प्रोग्राम है जिसका तो कि आपको क्या बताना है, आउटपुट बताना है कि क्या रहेगा। तो दिस इज़ फॉर यू, दिस इज़ एज एन असाइनमेंट, आपको जो भी असाइनमेंट करनी है आपको कहाँ करनी है, कॉमेंट सेक्शन में करनी है, ओके। आई विल चेक योर असाइनमेंट डेफिनेटली। तो स्टूडेंट इफ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ do press the like button and subscribe my channel, share with your friends, and till then keep learning, keep watching.